बहुत ही हैवी क्वालिटी वाला पाकिस्तान की नंबर 1 क्वालिटी वाला मक्खी चीना आज आपके लिए बकरा लेकर आए हैं। लंबे लंबे कान देखें और डबल हड्डी वाला पाकिस्तान की नंबर 1 क्वालिटी वाला बकरा है। मक्खी चीना बकरा 2026 की कुर्बानी वाला यूं में लें, आपके लिए तोहफा लेकर आए हैं आज आपके लिए। इस तरह के बकरे आप किसी और से पूछेंगे 55-60 हज़ार मांगेंगे, लेकिन हमारा असूल है, हमारा बिल्कुल मुनासिब और फाइन रेट लिखा होता है। और इंशाअल्लाह ताला बकरा जिस भाई के पास भी जाएगा ना, उनका दिल खुश हो जाएगा। सेहतमंद, दांतों से खीरे दांत आपको इसके चेक करवा देंगे। अच्छी क्वालिटी वाला और अच्छी ग्रोथ करने वाला है। 2026 की कुर्बानी तक कोई बंदा हमसे लेके ये पालेगा ना, तो ये बहुत ही खास बकरा बनेगा, बहुत ही हैवी बनेगा। आगे चलें, ये देखें इसकी क्वालिटी, तोहफा यूं स्मेल है, ये बहुत ही प्यारा गाँव का तोहफा लेकर आए आपके लिए। दांत चेक कराएं इसे, जल्दी से देख लें, दांतों से भी खीरे छोड़ दें। 2026 की कुर्बानी के लिए तोहफा है। बहुत ही ज़बरदस्त हैवी बकरा बनेगा, हैवी ब्रीडर। चीज़ की क्वालिटी देखें, कान इसके देखें, माशाल्लाह कितने खूबसूरत, कितने लंबे लंबे कान हैं और कितना अच्छी बेल वाला बेहतरीन बकरा है। माशाल्लाह से लंबे लंबे कानों वाला मक्खी चीना बकरा है। इस तरह के बकरे ना लोग बहुत महंगे सेल करते हैं, लेकिन हमने बहुत ही मुनासिब रेट लिखे हुए हैं। और इंशाल्लाह ताला जिस भाई के पास ये बकरा पहुंचेगा ना, तो उसका दिल खुश हो जाएगा बकरे को देखने के बाद। ले चले फार्म में छोड़ दें। इसकी जालर देखें, कान देखें, देसी बकरा है, बहुत ही ज़बरदस्त हैवी। 2026 की कुर्बानी वाला, बहुत ही ज़बरदस्त ऊंची लंबी बड़ी आज आपके लिए बकरी लेकर आए हैं। ऊंची लंबी मोटी ताज़ी सेहतमंद, साफ़ सुथरी सेहतमंद है, सर से लेके पाँव तक एक्टिव है। मोटी ताज़ी डबल हड्डी वाली है, ये फीमेल है, ये पाठ है, बड़ी मक्खी चीनी पाठ है। इसका फेस देखें माशाल्लाह से, इसकी जालर देखें, बहुत ही प्यारा खूबसूरत फेस है। लंबे लंबे कान वाली और जालर वाली पाठ है। इसकी आँखें देखें, बहुत ही प्यारी खूबसूरत इसकी आँखें, दांतों से भी अभी ये खीरी है। मोटा चौड़ा सीन है, ज़बरदस्त बेहतरीन गांव की पली हुई पाठ है, देसी पाठ है। इंशाल्लाह ताला जिस भाई के पास भी जाएगी ना, उनका दिल खुश हो जाएगा। सेहतमंद पाठ है, बिल्कुल एक्टिव और बेहतरीन, सर से लेके पाँव तक एक्टिव है। हम आपको इसके दांत भी चेक करवा देंगे, मगर चीज़ ये इंशाल्लाह ताला जिस भाई के पास भी जाएगी ना, उनको पसंद बहुत आएगी। गब्बन होने के लिए तैयार है, हमसे लेके इसको गब्बन करवा सकते हैं आप लोग। आगे चलाए ना, इसकी जालर देखें, शाइनिंग वाला कलर है, बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन है। दांत चेक करें, जल्दी से देख लें, ये दांतों से खीरिए छोड़ दें। हमसे लेकर ना आप इसको गब्बन वगैरह करवा सकते हैं। इसकी खूबसूरती देखें, इसका हुस्न देखें, माशाल्लाह से जालर वाली। जब ये गब्बन होगी ना, तो जब ये बच्चे देगी, ये 3 बच्चे पैदा करेगी। ये नस्ली पाठ है, ऊंची लंबी गांव की ज़बरदस्त बेहतरीन पाठ है। आगे ले चलें भाई, प्राइस को ये देखें, बड़ी बकरी है, बूढ़ी। जिस भाई को भी ये बकरी चाहिए ना, फ़ौरन के फ़ौरन हमें पैसे भिजवा के डन करके ले सकता है। ऊंची लंबी गाँव की खूबसूरत देसी बड़ी पाठ आज आपके लिए लेकर आए। मक्खी चीनी पाकिस्तान की नंबर 1 क्वालिटी वाली है। क्वालिटी भी अच्छी है, जब ये सोएगी तो बच्चे भी बहुत ज़बरदस्त 3 बच्चे पैदा करेगी, दूध की कंडीशन अच्छी होगी। बस ले चलें फार्म में छोड़ दें। जालर इसकी ज़बरदस्त आज आपके लिए पाठ लेकर आए। ये पाठ बहुत होशियार और बहुत चालाक है। लंबे लंबे कान देखें, इसको पकड़ा इसलिए हुआ है क्योंकि ये बहुत तेज़ भाग जाती है, खीरी है दांतों से भी, माशाल्लाह से क्वालिटी देखें। जिस भाई को भी ये फीमेल चाहिए, फ़ोन पैसे भिजवा के डन करके ले सकता है। क्वालिटी वाली है और अच्छी ग्रोथ करने वाली, दांतों से गिरी। दांत ज़रा चेक करवाए ना इसके, जल्दी से इसके दांत देख लें, ये दांतों से अभी खीरी है, छोड़ दें। चलें, बाघ भी होती सेहतमंद है, क्रॉस वगैरह करा के नस्ल बढ़ा सकते हैं। बहुत ही मुनासिब रेट में लगाई हुई है, लंबे लंबे कान वाली बेहतरीन पाठ है, खूबसूरत फेस है, वाइट आंखों वाली बेहतरीन और अच्छी